एक गहरी सांस लो आप, छोड़ो। दोबारा एक गहरी सांस लो, छोड़ो। बॉडी एकदम लूज छोड़नी है आपको, ठीक है। मेरी तरफ करवट पे आ जाइए। यहाँ से दोबारा गहरी सांस लो, छोड़ो। ऐसे छोड़ दीजिए। चलो ऐसे पकड़ लो यहाँ से। बॉडी एकदम लूज छोड़नी है आपको, ठीक है। एक गहरी सांस लो, छोड़ो। ठीक है, बंद कर दो। बॉडी एकदम लूज छोड़ो। ठीक है। बॉडी एकदम लूज छोड़नी है। एक गहरी सांस लो, छोड़ो। ठीक है, उधर कोने पे आ जाइए। ढीला छोड़ दो बिल्कुल। ठीक है, ढीला छोड़ दीजिए बिल्कुल। ढीला छोड़ दो। लूज। ठीक है, करवट लेके बैठ जाइए। चलो चलो। ठीक है, अब आप एक चक्कर घूम के आइए और बताओ आपको कैसा फील हो रहा है। अगर स्ट्रेट चलो बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं है। अभी आपको कैसा फील हो रहा है? सर पहले से बेटर है। पहले जब मारा था मेरे कमर में दर्द था जी। और डिस्क प्रॉब्लम की प्रॉब्लम हो रही थी, और जैसे थेरेपी दी है जी। तो मुझे बहुत आराम है। ठीक है, बहुत अच्छा। अभी जब इन्होंने ट्रीटमेंट लिया तो इनको बहुत अच्छा महसूस हो रहा है और अब बिल्कुल दर्द नहीं हो रहा है। जी सर।